दोस्तों आप देख रहे हैं फन एंड म्यूजिक। प्लीज क्लिक द सब्सक्राइब बटन एंड सपोर्ट मी टू ग्रो माय चैनल, देन क्लिक द बेल आइकन फॉर लेटेस्ट वीडियो। लेट्स स्टार्ट। ये ईस्ट कोस्ट रेलवे प्रपोज न्यू लाइन बिटवीन जयपुर टू मालकानगिरी 128.5 किलोमीटर इंडेक्स मैप है। इसमें उमरी से जयपुर में जो स्टेशन है उमरी का, वहीं से फांपुनी एक स्टेशन होगा, उससे बोईपारीगुड़ा, उसके बाद एक स्टेशन होगा बोरी टैंगनीगुड़ा, और उसके बाद नुंखारी और सिंधीगुड़ा, और उसके बाद गोविंदपाली, उसके बाद माथली, पांगम, पांडरी, पानी रोड और पंचवटी, और उसके बाद मालकानगिरी स्टेशन। वहीं तक 128 किलोमीटर समथिंग होगा डिस्टेंस। और इसमें दिया गया है 6 ईयर का जो कंप्लीशन पीरियड है, 6 ईयर्स होगा कंप्लीशन होने का। और उसका कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, उसका प्रोजेक्ट का कॉस्ट 2343 करोड़ है।